Hello everyone, welcome back again to my channel that is Commerce Arts and I hope you all are doing well. So आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक दैट इज डिफरेंशिएशन बिटवीन बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट। और ये टॉपिक आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सो इसका कोई भी पॉइंट मिस मत करिएगा। अगर आप ये सोचते हैं कि भाई आधा वीडियो तो मैंने देख लिया, आधे पॉइंट्स मुझे समझ में आ गए हैं, आगे तो हम खुद ही कर लेंगे, भाई ज्ञानी है तेरा भाई, है ना। तो ऐसा कुछ भी नहीं करना है, पॉइंट बाय पॉइंट मूव करना है आपने, क्योंकि अधूरा ज्ञान हमेशा खतरनाक होता है। एंड ये मत भूलिएगा पेपर आपका एमसीक्यू बेस्ड होने वाला है, सो क्या पता आपने जो पॉइंट छोड़ा हो वही पॉइंट आ जाए, है ना। बट बिफोर दैट, अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो नहीं देखा है सो प्लीज गो एंड वॉच आउट दैट वीडियो, क्योंकि वो इसका फर्स्ट पार्ट है जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने ये पढ़ लिया और वो नहीं पढ़ा तो कहीं ना कहीं आपका जो नॉलेज है वो हाफ ही रह जाएगा। आपको ये नहीं समझ में आएगा कि ये जो बिजनेस, प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट है ये किसके अंडर में है और वो क्या चीज़ें हैं, है ना। सो चलिए फिर, अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख लीजिएगा। अभी हम शुरू करते हैं अपना ये टॉपिक। सो फर्स्ट पॉइंट क्या है आपका, कमेंसमेंट। कमेंसमेंट मतलब आप बिजनेस कैसे शुरू करोगे। सो इसमें आपके क्या पॉइंट्स हैं, डिसीजन ऑफ एंटरप्रेन्योर एंड लीगल फॉर्मेलिटीज। जब एक पर्सन ये डिसीजन ले लेता है कि उसने कोई पर्टिकुलर बिजनेस करना है, सो वो अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकता है उस। और हाँ, कुछ केसेस में ये होता है कि कुछ लीगल फॉर्मेलिटीज भी पूरी करनी पड़ती हैं, लाइक इन द केस ऑफ कंपनी फॉर्म ऑफ बिजनेस, समटाइम्स इन केस ऑफ पार्टनरशिप ऑल्सो, है ना। सो आपको ज़रूरी नहीं कि आपने सोच लिया और आपने बिजनेस स्टार्ट कर दिया, कहीं कहीं आपको लीगल फॉर्मेलिटीज़ भी पूरी करनी पड़ेंगी, डिपेंडिंग ऑन द नेचर ऑफ द बिजनेस। आप कौन से टाइप का बिजनेस कर रहे हो उसके नेचर पे डिपेंड करता है। चलिए भाई, सेकेंड पॉइंट क्या है, प्रोफेशन में हम कैसे शुरू कर सकते हैं अपना प्रोफेशन। सो कंप्लीशन ऑफ अ डिग्री कोर्स, जो भी पर्टिकुलर प्रोफेशन हम करना चाहते हैं, लेट सपोज हमें सीए बनना है, सो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें चार्टर्ड अकाउंटेंट की पूरी पढ़ाई करनी पड़ेगी। और लेट सपोज हमें डॉक्टर बनना है तो डॉक्टर की भी हमें पढ़ाई पूरी करनी पड़ेगी, डिग्री कंप्लीट करनी पड़ेगी। एंड सिर्फ डिग्री कंप्लीट करने से ही आप नहीं बन जाओगे डॉक्टर या सीए, आपको उस पर्टिकुलर प्रोफेशनल बॉडी की मेंबरशिप भी लेनी पड़ेगी। लाइक आपने सीए का एग्जाम क्वालिफाई कर लिया, बन गए आप सीए? नहीं, आपको जो अपने डॉक्यूमेंट्स हैं वो आईसीआई ऑफिस भेजने पड़ेंगे, वहां पे वो आपको मेंबरशिप के लिए अप्रूव करेगा, तभी आप बन सकते हो सीए। सो इसी तरह से आपको क्या करना है, जिस भी प्रोफेशन में आप जाना चाहते हो आपको उस पर्टिकुलर प्रोफेशन की पढ़ाई कंप्लीट करनी पड़ेगी एंड उसके साथ साथ आपको उस पर्टिकुलर प्रोफेशन की जो बॉडी है उसकी मेंबरशिप भी लेनी पड़ेगी। चलो अभी नेक्स्ट देखते हैं, एम्प्लॉयमेंट। एम्प्लॉयमेंट मतलब आपका वही जॉब। सो जॉब कैसे शुरू कर सकते हैं, आपका इंटरव्यू हुआ, आपको अपॉइंटमेंट लेटर आ गया कि चलो भाई आप इस पर्टिकुलर फर्म में या फिर पर्टिकुलर कंपनी में आप जॉब कर सकते हो एंड आप फिर वहाँ पे जाके ज्वाइन कर सकते हो। चलो भाई, आपका कमेंसमेंट तो हो गया। नेक्स्ट टॉपिक इज क्वालिफिकेशन। अब क्या बिजनेस में आपको क्वालिफिकेशन चाहिए, कोई भी बिजनेस करने के लिए क्या आपको कोई भी क्वालिफिकेशन चाहिए? क्या आपके जो रोड पे एक जनरल स्टोर है वहाँ का जो ओनर है, क्या उसने कोई पर्टिकुलर पढ़ाई की होगी उस जनरल स्टोर को खोलने के लिए? नहीं। सो बिजनेस करने के लिए आपको कोई भी मिनिमम क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। एंड इन केस ऑफ प्रोफेशन, आपको जिस भी प्रोफेशन में आप हो वहाँ की एक्सपर्टाइज और प्रॉपर ट्रेनिंग कंप्लीट करी होनी चाहिए, ये उसकी क्वालिफिकेशन है। एंड एम्प्लॉयमेंट में डिपेंड्स ऑन द नेचर ऑफ जॉब, कहीं कहीं पे 12th पास मांग रहे हैं, कहीं कहीं पे आपको ग्रेजुएशन कंप्लीट करके जाना है, कहीं पे आपको एमबीए कंप्लीट करके रखना है ना। सो डिपेंडिंग ऑन द नेचर ऑफ जॉब, आप कौन सी जॉब कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग आपकी क्वालिफिकेशन डिसाइड होगी। चलिए भाई, थर्ड पॉइंट इज इन्वेस्टमेंट। बिजनेस में कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा? सो इट डिपेंड्स ऑन द साइज एंड नेचर ऑफ बिजनेस। अगर आप एक छोटी सी शॉप रख रहे हो तो माइट बी इन्वेस्टमेंट आपका बहुत कम होगा। अगर आपको एक बड़ा बिजनेस करना है सो क्या होगा, आपको जो इन्वेस्टमेंट होगा उसमें बहुत ज़्यादा लगेगा। सो बिजनेस में इन्वेस्टमेंट डिपेंड करता है नेचर और साइज ऑफ द बिजनेस पे। प्रोफेशन में लिमिटेड कैपिटल, जितनी भी आपकी पढ़ाई में, जितनी डिग्री कंप्लीशन में जो भी आपके पैसे लगेंगे और उसके बाद जब आप अपना प्रोफेशन कहीं सेटअप करना चाहते हो उसमें जो भी पैसे लगेंगे वो एक लिमिटेड कैपिटल होगा, बहुत ज़्यादा पैसे इसमें नहीं लगने हैं कंपेयरिंग टू बिजनेस। अभी थर्ड पॉइंट इज एम्प्लॉयमेंट का देखते हैं। नो कैपिटल। एम्प्लॉयमेंट में आपने क्या करना है, आप सिंपली गए, आपने इंटरव्यू दिया, अगर इंटरव्यूअर को आप पसंद आए उसने आपको जॉब पे रख लिया, आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिला एंड आप जाके वहाँ पे जॉब करना शुरू कर दिए। जो भी पैसे लगे हैं वो किसके लगे हैं, मैनेजमेंट के, उसमें आपका कोई भी रोल नहीं है, इसलिए आपके वहाँ पे कोई भी कैपिटल नहीं लगने वाले हैं। सो फोर्थ पॉइंट इज रिस्क।
बिजनेस में रिस्क प्रेजेंट होता है हमेशा, क्योंकि आप जो भी प्रोडक्ट में डील कर रहे हो ज़रूरी नहीं है कि वो प्रोडक्ट बिके ही बिके। ये बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल होता है, हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं कि इस महीने हमें 10,000 का प्रॉफिट होगा या 20,000 का लॉस होगा। ये बहुत ही ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल है। ओके, एंड प्रोफेशन में लिटिल रिस्क, क्योंकि भाई आप जब प्रोफेशन कर रहे हो तो आप क्या प्रोवाइड कर रहे हो, सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो, और सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो मतलब बहुत ज़्यादा लोग हैं उस सर्विस को लेने के लिए। सो अगर आपने अपना प्रोफेशन स्टार्ट किया है तो बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका प्रोफेशन चलेगा ही, कोई ना कोई तो आएगा ही आएगा। एंड एम्प्लॉयमेंट में नो रिस्क, क्योंकि आपका कैपिटल नहीं लगा है, सो रिस्क वहाँ पे बिल्कुल भी निल है। हाँ, कंपनी मान लो लॉस में जा रही है तो भी आपको जो आपकी फिक्स सैलरी है वो मिलनी ही मिलनी है। बट हाँ, अगर कंपनी को बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है तो माइट भी हो सकता है कि शायद वो आपकी सैलरी भी रोक दे, बट इस केस में आपका रिस्क बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आपका यहाँ पे कैपिटल नहीं लगा हुआ है। चलो भाई, अब फोर्थ पॉइंट देखते हैं, ट्रांसफर। फिफ्थ पॉइंट इज ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप। बिजनेस में क्या आप अपनी जो ओनरशिप है वो किसी और को दे सकते हो? जी बिल्कुल, कुछ लीगल फॉर्मेलिटीज के साथ आप अपनी ओनरशिप किसी और को दे सकते हो, है ना। एंड प्रोफेशन में क्या है, नॉट पॉसिबल। लेट सपोज आपके पापा सीए हैं, तो क्या फिर अगर वो अपना सीए का पोस्ट छोड़ना चाहेंगे तो क्या आप उनकी पोस्ट पे बैठ सकते हो कि अरे चलो भाई ये तो बड़ा अच्छा प्रोफेशन है, मैं भी सीए बन जाता हूँ? आपको उसके लिए फिर से वही सेम प्रोसेस करनी पड़ेगी जो आपके फादर ने की थी। सो इसलिए प्रोफेशन में आप जो ओनरशिप है वो ट्रांसफर नहीं कर सकते हो, इट इज़ नॉन ट्रांसफरेबल। एंड एम्प्लॉयमेंट में नॉट पॉसिबल। आप जो जॉब कर रहे हो, क्या ज़रूरी है कि आपके बाद आपका बेटा भी वही जॉब करेगा, है ना? बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। सो फिर क्या है, प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट में जो जॉब है वो जॉब एंड ये जो सर्विस है आप इसको ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हो। एंड बिजनेस में ये ओनरशिप जो है वो ट्रांसफ़र हो सकती है। नाउ नेचर ऑफ वर्क। बिजनेस में क्या करते हैं हम, गुड्स एंड सर्विसेज दोनों में डील करते हैं। या तो हम प्रोडक्शन करेंगे या तो हम ट्रेडिंग करेंगे, है ना। सो बिजनेस में हम क्या करेंगे, गुड्स एंड सर्विसेज दोनों में डील करेंगे। प्रोफेशन में हम क्या करेंगे, सर्विसेज में ही डील करेंगे। हम क्या करेंगे, प्रोफेशन अपनी कोई भी पर्टिकुलर चीज में एक्सपर्टाइज लेके हम लोगों को क्या प्रोवाइड करेंगे, सर्विस प्रोवाइड करेंगे। लेट सपोज डॉक्टर है ना। सो डॉक्टर क्या कर रहा है, वो क्या हमें कोई प्रोडक्ट बेच रहा है? नहीं, वो हमें सर्विस दे रहा है। वो हमें बताएगा कि हमें क्या प्रॉब्लम है, उसकी मेडिसिन क्या है और हम कैसे ठीक हो सकते हैं, वो हमें सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। चार्टर्ड अकाउंटेंट है, वो क्या कर रहा है, वो हमें क्या कर रहा है, वो हमें कोई प्रोडक्ट बेच रहा है? नहीं, वो हमें सर्विस दे रहा है। सो प्रोफेशन में क्या है भाई, नेचर ऑफ वर्क सर्विस प्रोवाइडिंग। एंड एम्प्लॉयमेंट में सर्विस कॉन्ट्रैक्ट डिपेंडिंग ऑन द नेचर ऑफ द जॉब। इसमें हमें जो भी, लेट सपोज आप सेल्स में हो तो आप प्रोडक्ट्स भी सेल कर रहे हो। लेट सपोज आपकी सर्विस सेक्टर में हो जिसमें आपको सर्विस प्रोवाइड करनी है तो आप वो कर रहे हो। सो ये नेचर ऑफ जॉब पर डिपेंड करता है कि आपको कौन सी जॉब मिली है एंड आपको उसमें क्या काम करना है। नाउ रिवॉर्ड। बिजनेस में हमें रिवॉर्ड में क्या मिलेगा, किस लिए बिजनेस हो रहा है, प्रॉफिट के लिए। बिजनेस में हमें क्या मिलने वाला है, जब हम बिजनेस करेंगे तो हमें उसमें प्रॉफिट मिलेगा। प्रोफेशन में प्रोफेशनल फीस मिलेगी। ओके, जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हो तो आप उनको क्या पे करते हो, वो आपको जो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं उसके बदले में आप उनको क्या दोगे, आप उनको फीस देते हो, है ना। सो प्रोफेशन में हमें क्या मिलेगा, प्रोफेशनल फीस। एंड एम्प्लॉयमेंट पे हमें क्या मिलेगा, सैलरी और वेजेस। चलो भाई, अभी नेक्स्ट इज कोड ऑफ कंडक्ट। क्या कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं जो हमें फॉलो करने होते हैं। बिजनेस में देयर इज नो कोड, वो आपका अपना है, जैसे आपको करना है आप कर सकते हो, कोई भी कोड नहीं है। एंड प्रोफेशन में प्रिस्क्राइब बाय प्रोफेशनल बॉडी, है ना। जो आप प्रोफेशन कर रहे हो उसमें जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो होते हैं वो आपको करने पड़ेंगे। वहाँ से आप हट नहीं सकते हो कि नहीं मेरा तो अपना है मैं नहीं करूँगा, यू हैव टू फॉलो दोज रूल्स। एंड एम्प्लॉयमेंट में लेड डाउन बाय द एम्प्लॉयर, जैसा कि आपके एम्प्लॉयर ने आपको बताया होगा, आपको वो सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ेंगे जो भी आपके सर्विस कॉन्ट्रैक्ट में होंगे। यू हैव टू फॉलो दोज कोड ऑफ कंडक्ट। नाउ व्हाट इज द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस? The main objective of business is to earn profit and the main objective of profession is to provide service, and the main objective of employment is to earn income in the form of salary or wages by satisfying the
एम्प्लॉयर को सेटिस्फाई करके सैलरी और वेजेस अर्न करना। सो ये आपका पूरा टॉपिक है। अगर आपको किसी भी टॉपिक में कोई भी प्रॉब्लम है सो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर लिखें, एंड नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे व्हाट इज बिजनेस एंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बिजनेस। सो स्टे ट्यून्ड। और अगर आपने अभी तक इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है सो ऊपर वाले वीडियो पे क्लिक करें, एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलना।